जो चल रहा है तेरे मेरे के दरमियाँ, अब तू ही बता मैं इसे क्या नाम दूँ। जब कभी इसके बारे में सोचता हूँ तो दो ख्याल मेरे जहन में आते हैं। एक आता है कि इसे नाम दूँ इश्क का, या ये कोई फरेब है। अब तू ही बता ये जो चल रहा है तेरे मेरे के दरमियाँ, मैं इसे क्या नाम दूँ। इश्क लगता है मुझे जब देखता हूँ तुम्हारे चेहरे को, तो फिक्र मेरी नजर आती है। लगता है फरेब मुझे जब देखता हूँ तुम्हारी आंखों को, तो शक्ल किसी और की नजर आती है। जब कभी तुम मेरे साथ होती हो तो मेरे साथ होकर भी न मेरे साथ होती हो। जिस्म तो होता है साथ मेरे, और शायद रूह किसी और को बेचाई हो। जिस्म को पाना इश्क नहीं, अगर ऐसा होता तो तुम्हें तो मैं कब का पा चुका था। पर जब कभी तुम मेरे साथ होती हो तो मुझे कुछ अधूरी सी लगती हो। तुम्हें याद है जब इजहार इश्क तुमने किया था और कहा था कि जब भी तुम्हें तकती हैं ये निगाहें तो बड़ा सुकून मिलता है इस दिल को। तो अब क्या हुआ, क्या तुम्हारा दिल पत्थर का हो गया है, या बदल गया है तुम्हारी आंखों का नजरिया। तुम्हें याद है जब तुमने कहा था कि तुम्हारे कंधे पे सर रखकर मैं दुनिया भूल जाना चाहती हूं, तो अब क्यों तुम्हें गोद में गैरों की जन्नत नजर आती है। मैं आज तक उस फूल को संभाले फिरता हूं जो तुमने इजहार इश्क में दिया था। सोचता हूं कि शायद एक बार फिर से खिल उठेगा। ना जाने ये खुदा की रहमत है कि अब पहचान लेता हूं नकली मुखौटों को, या फिर मेरा दिल टूटा कई बार है। मैं आज भी जाता हूं उन जगहों पर जहां कभी तुम्हारे साथ हसीन लम्हे बिताए थे, क्योंकि तू तो अब कुछ और हो गया है। अब तू ही बता ये जो चल रहा है तेरे मेरे के दरमियान, मैं इसे क्या नाम दूं। आज भी वो खत जिंदा है जहन में मेरे जो तुमने मुझे लिखे थे, पर अब उनकी लिखावट कुछ धुंधली हो चली है। मुझे याद नहीं कि क्या लिखा था उनमें, कुछ अच्छा ही लिखा होगा सोचकर जहन में जिंदा रखे हुए हूं। मैं ताम्र इश्क से महरूम रहा, मुझे मालूम ही ना चला कि मेरी खता क्या थी। इश्क करना ना आना मेरी खता थी, या फिर मैं कुछ ज्यादा ही वफा कर बैठा। अब करता नहीं दिल राबता किसी गैर से, मेरा दिल मुझसे रूठ जाता है। अगर कभी मिला तो सजदा जरूर करूंगा उस शख्स को कि जिससे कभी मेरा नाता था, वरना अब मैं गैरों से ज्यादा बात नहीं करता। अब जब कभी तेरा ख्याल जहन में आता है तो सोचता हूं कि ये जो चल रहा है तेरे मेरे के दरमियान, मैं इसे क्या नाम दूं।